अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई आप लोगों के। और बड़े दिनों बाद आपका भाई हाजिर हुआ है नई व्लॉग के साथ। आज हम जा रहे हैं स्टार कैटल फार्म। इनवाइट है भाई, वहाँ पे ग्रैंड ओपनिंग है। और आप देख रहे हैं धूप कैसी हो रही है, गर्मी बड़ी ख़तरनाक हो रही है। एसी चलाते हैं, ऑन करते हैं और वहीं मिलते हैं भाई आपसे। हो भाई पहुंच गए यहाँ पे स्टार कैटल फार्म। काफ़ी भाई लोग आए हुए हैं यहाँ पे। देखते हैं भाई अंदर चल के क्या माहौल है। हाँ भाई बुलबुल। ओह गुली बेटा मस्ती नहीं। फिर ये कितने में होनी चाहिए भाई? भाई इसके वैसे मांग तो रहे 9.5 लाख रुपए। आपने कितने लगा दिए भाई? यार हमने तो इसके पास छोड़ो, अल्लाह की राह में जाएगी, लगाने वाली बात क्या है, नसीब में होगी हो जाएगी। हाँ रिजवान भाई कितने में है फिर ये सही? लगा देंगे जो अल्लाह नसीब करे यार। उम्मीद करता हूँ भाई ये व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि शैतान आपको करने से रोकेगा। उसकी बात बिल्कुल नहीं सुननी, बेल आइकन भी दबाना। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग के अंदर।